बहुत कोशिश कर ली है टार्प लगाने की, मेरे हिसाब से पानी भी अब नहीं आएगा, बारिश। तो हम लोग कैंप लगाने का ही कर रहे हैं। हवा के कारण टार्प लग नहीं पा रहा है, हवा बहुत तेज़ चल रही है। बादल देख रहे हो दोस्तों, गजब के बादल हैं। और अपना कैंप भी लगभग लगने वाला है। आज का मौसम ये देखो दोस्तों, गजब मौसम है। सब सारे के लिए डाल दिए थे। यहाँ पकड़ो बात और सर हवा के कारण दोस्तों बड़ी मुश्किल से टेंट लगा पाया अपन ने। रास्ते में आम से कैरियाँ गिर रही थी बहुत सारी, कुछ कैरी अपन ने उठा ली। आम बोले कैरी, कच्ची कैरी बोलते हैं इनको। ये पता नहीं कितना चार्ज है। बॉक्स दिख रहा सही है, लाइट सही है इसकी। पानी आ सकता है बहुत तेज, मतलब वो क्या बोलते हैं, कैरी देखना होगा मैं वो। हाँ बहुत दिनों में कैंपिंग कर रहे हैं, थोड़ा सा अजीब भी लग रहा है और बहुत अंदर है अपन जंगल के। जला ना इसको, नहीं जलना। हाँ घट्टी है घंटा। हवा दिख रहा हो, बढ़ती जा रही है। बहुत करती है गाइस। सबसे पहले तो अपन एनर्जी के लिए बनाते हैं कॉफ़ी, जो कि अपन उसमें दूध नहीं डालेंगे। दूध के साथ में मेरे को दिक्कत हो जाती है फिर। साइड
बारिश हो जाए, लेकिन ये हवा जो चल रही ना, हवा ना चले, हवा भाई दिक्कत बन जाएगी। उसमें से कॉफ़ी निकाल देना, फिर शायद में रुक जा, रहने दे, मेरे पास ही पड़े होंगे, उसमें ही रखेंगे उसी में। हवा आ रही है बहुत तेज। देख रहा हो, पीना भाई।
क्या झींगा झींगुड़ झींगुड़ भाई अभी मसाला ये भाई ले बोल दोस्तों सब्ज़ी अपन ने बना ली है और रोटी अपन घर से लेके आए हैं, तो सब अभी खाना ही है। बढ़िया आज की कैंप में ज़्यादा हवा भी एकदम ज़्यादा तेज़ नहीं चल रही है, नहीं तो कैंप बहुत तेज़ चल रहा था पहले, ये बंद करना पड़ रहा था फिर अंदर सफोकेशन के कारण गर्मी ज़्यादा हो रही थी। अभी बढ़िया लग रहा है सब। लेके रखें खाई कटिंग कुछ नहीं है, भी लटका देगा। तो बताओ कैसी लग रही है। बढ़िया फिर हम ऐसे मैं बनाऊँ करे हूँ बिल्कुल सेम टू सेम सब्जी। मसाला के लिए मसाला डाल दो ऊपर नीचे का सब्जी नमक चाहिए नमक डाल दे। नमक नहीं डालोगे निकालूं मत निकालो तुम डाल रहे हो निकालो नहीं कोई आएगा हल्की हल्की सी बारिश हो रही है। बाहर में कितनी चाल है।
निकल वो निकल निकल आजा शुरू हो गई। सुबह सुबह दोस्तों यहाँ पे बहुत बड़ी भौरा मऊ मेरे हिसाब से ऊपर बन रही थी। हमको लग रहा है वो छत्ता लगा रही, लेकिन ये पेड़ जो है ना ये ऊपर वो शायद इसकी ये अभी भी घूम रही है हल्की हल्की। सुबह सुबह शायद फूल खाने के लिए आई हैं। सुबह सुबह की आवाज़। गैस का उल्टी क्यों रखा था? देख रहे हो? रात के नींद नहीं आई यार, सही यार। सब कीले निकाल हमें दे दिए। बाहर निकाल ना।